घमंडी मोर और सारस। एक जंगल में एक मोर रहता। उसे अपने सुंदर पंखों पर बहुत ही घमंड था। टिप पर से पानी मैं नाचूं छम छम छम, टिप टिप पर से पानी मैं नाचूं छम छम छम। एक दिन सभी पक्षी एक झुंड में बैठे बातें कर रहे थे। तभी एक चिड़िया बोली, वाह मोर भाई, तुम कितना अच्छा नाचते हो और तुम्हारे पंख भी कितने सुंदर लगते हैं। अरे कोई नई बात बताओ, ये तो मुझे पता ही है। मैं मोर हूँ मोर, और मेरी सुंदरता के सामने कोई नहीं टिक पाया। हाँ भाई, सही कहा तुमने। काश मेरे पंख भी तुम्हारे जैसे सुंदर और रंग बिरंगे होते। सुंदर पंख और वो भी तुम्हारे सवाल ही नहीं पैदा होता। ये सुनकर एक कौवा बोला, तुझे अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड है ना मोर? तुम देखना, एक दिन ये घमंड जरूर टूटेगा। पर मोर ने कौवे की बातें अनसुनी कर दी और वह उस पर हंसने लगा। फिर एक दिन जब वो झील के किनारे अपने पंखों को निहार रहा था, तो उसने एक पक्षी देखा जो उसने कभी नहीं देखा था। वह सोचने लगा, ये कितना भद्दा पक्षी है। इसकी गर्दन और टांगे कितनी बड़ी बड़ी हैं। छी, हाँ वैसे हर कोई मेरे जैसा सुंदर तो हो नहीं सकता ना। चलो क्यों ना चलकर इसका मजाक उड़ाया जाए। वह बोला, ओ भाई, तुम कौन हो? तुम्हें पहले कभी नहीं देखा यहाँ। यह सुनकर सारस बोली, मैं सारस हूँ। सारस बस मुस्कुराई और पानी पीने लग गई। मोर को यह देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, तो वह बोला, तुम्हारे पंख भी बहुत ही भद्दे से हैं। तुम कितने अजीब से हो। बड़ी बड़ी टांगे, बड़ी सी गर्दन, क्या ही लगते हो तुम। तुम्हारे पंख बहुत सुंदर हैं, पर किसी काम के नहीं। क्या इस जंगल में सब मेरे पंखों पे फिदा हैं? फिदा? देखो, अगर तुम्हें जलन हो रही हो तो तुम कह दो, मैं बुरा नहीं मानूंगा। बुरा तो तुम्हें अब लगेगा मेरे दोस्त। सारस ने अपने पंख फैलाए और बहुत शान से आसमान में उड़ने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो हवा से बातें कर रही हो। क्यों दोस्त, कैसा लगा? कहीं तुम्हें मेरे पंखों से जलन तो नहीं हो रही? मैं अपने पंखों से आसमान की ऊंचाइयां छू सकती हूँ, और तुम्हारे ये सुंदर दिखने वाले पंख कुछ नहीं कर सकते। तुम्हारे पंख सिर्फ देखने में सुंदर हैं, लेकिन किसी काम के नहीं। इस तरह से सभी पक्षियों ने मोर का घमंड चूर चूर होते देखा और वह बहुत खुश हुए। ये तो सच में कमाल के पंख हैं। मेरे पंखों से तो मैं इतना ऊपर उड़ भी नहीं पाता। मोर बहुत शर्मिंदा हुआ। इसीलिए कहते हैं कि हमें अपनी सुंदरता पे कभी घमंड नहीं करना चाहिए।